ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਜੇ ਵੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਾਟਣੇ? ਇਹ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਏ ਆ ਉਦਾਂ ਪਾਲ ਲਓ ਤੇ ਚੰਗੇ ਰਹੋਗੇ। ਮੋਦੀ ਇਹ ਤੇਰਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ, ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ, ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ। ਸਾਡੀ ਸਟੇਟ ਤੋਂ ਹੁਕਮ ਆ ਗਿਆ 26 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲਾਲ ਕਿਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਝੰਡਾ ਚਲਾਵਾਂਗੇ। ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਵੀ ਤੁਸਾਂ ਸਾਨੂੰ ਮਾਰਨਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰਨਾ। ਉਹ ਕੈਪਟਨਾ, ਉਹ ਬਾਦਲਾ, ਉਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਾ ਤੂੰ ਵੀ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸਰੂਪਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸਾਂ ਹੱਥ ਪਾਇਆ, ਉਹ ਤੁਸਾਂ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਦੀ ਪੱਗ ਨੂੰ ਪਾ ਲਿਆ। ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਤੁਸਾਂ, ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ। ਸੁਣਾ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪਰਚਾ ਕਰਨਾ ਕਰ ਦਿਓ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਦਾ। ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਪਰਚਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ, ਪਰਚੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਰੀਬਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਅਮੀਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਅੱਜ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿਸੇ ਅਮੀਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਪਰਚਾ ਹੋਵੇ? ਗਰੀਬ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਤਾਂ ਝੱਟ ਪਰਚਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਕੈਪਟਨ ਆ, ਸੂਰਜ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖੋ, ਸੁਣੋ ਕਥਾ। ਇਹ ਆਪ ਸਿਗਲੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ 6ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਕੀਤੀ ਸੇਵਾ ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਅੱਜ ਰਾਜ ਮਿਲਿਆ। ਇਹ ਝੁੱਗੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਇਹ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਯਾਰ ਤਾਈਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਝੂਠੇ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਝੂਠੇ ਆ। ਕੋਈ ਖੇਤੀ ਮੰਤਰ ਆ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਕੋਈ ਮੰਤਰੀ ਆ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਕਈ ਮੰਤਰੀ ਆ ਗਿਆ। ਇਹ ਜੇ ਤੁਹਾਡਿਆਂ ਪਿਓਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋਧ ਕਰਨੀ ਸੀ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਭੈਣੀ ਜੋ ਉਹਨੂੰ ਦਸਤਖਤ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੋਦੀ ਇਕੱਲੇ ਦਾ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ ਵਾ, ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਕਸੂਰ ਦੇਗਾ, ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਕਸੂਰ ਦੇਗਾ। ਜਾਓ ਜਾ ਕੇ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਦਿਓ। ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਵੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਉਹ ਗੱਲ ਆਉਂਦਾ, ਆਖਿਰਕਾਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਇਤਿਹਾਸ ਬੋਲ ਲਓ ਵੀ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਮਰਨੀ ਮਰਿਆ, ਕਿਤਨਾ ਮਰਿਆ, ਕਿਵੇਂ ਮਰਿਆ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮਰ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਊਂ ਹੀ ਗਏ ਜੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਊਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਮਰੇ ਹੀ ਜੇ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਖੁੱਡਾਂ ਲੱਭਦੇ ਜੇ ਚੂਹੇ ਵਾਲੀਆਂ ਵੀ ਕਿਹੜੀ ਖੁੱਡ 'ਚ ਵੜੀਏ, ਕਿਤਨਾ ਸਾਡਾ ਨਿਭਾਓ। ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਸ਼ ਭਰ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਲਗਾਤਾਰ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਬਾਰਡਰਾਂ ਉੱਤੇ ਡਟੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਪਰੰਤੂ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਲੈਣ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਨੀਅਤ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੀ, ਕਿਉਂਕਿ 8ਵੇਂ ਗੇੜ ਦੀ ਜੋ ਰਸਮੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਆ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਫ਼ ਮਨਾ ਕਰਤਾ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਮੰਤਰੀ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਲਏ ਜਾਣੇ, ਕਾਨੂੰਨ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਸੋਧ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆ ਮਰਾਂਗੇ ਜਾਂ ਜਿੱਤਾਂਗੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਅਸੀਂ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਮੌਜੂਦ ਅੱਜ ਕੁੰਡਲੀ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ, 45ਵਾਂ ਦਿਨ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੈਠੇ ਆ, ਨੌਜਵਾਨ ਕਿਸਾਨ ਬੈਠੇ ਆ, ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ ਆ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬਾਪੂ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਕੀ ਨਾਮ ਬਾਪੂ? ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਆ ਜੀ ਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ, ਛਿੱਜਲਵੱਡੀ ਮੇਰਾ ਪਿੰਡ ਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਵਾ, ਸ੍ਰੀ ਬਾਬਾ ਬਕਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੀ ਤਹਿਸੀਲ ਆ। ਮੈਂ ਇਹ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਗਾੜੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਜੇ ਵੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਾਟਣੇ? ਇਹ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਏ ਆ ਉਦਾਂ ਪਾਲ ਲਓ ਤੇ ਚੰਗੇ ਰਹੋਗੇ। ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਵੀ ਇਹ 6 ਮਹੀਨੇ ਚੱਲੇ, ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇਹ ਸਾਲ ਚੱਲੇ। ਇਹ ਗੱਲ ਆ ਡਿਪੈਂਡ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ, ਜਦ ਤੱਕ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਪਾੜੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਇੱਕ ਖੇਤੀ ਆ ਮੇਰੀ ਇਕੱਲੇ ਦੀ, ਮੈਂ ਉਹ ਕਿੱਲਾ ਆਲੂਆਂ ਦਾ ਬੀਜਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਵੀ ਉਹ ਮੈਂ ਆਲੂ ਇਕੱਲਾ ਪੁੱਟ ਲੂੰਗਾ? ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਲਿਆ ਕੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਡਾਹਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਮਜ਼ਦੂਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਰੋਟੀ ਚੱਲੀ, ਮੇਰੀ ਵੀ ਰੋਟੀ ਚੱਲੀ। ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਆਲੂ ਸੀ ਸਾਡੇ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ 100 ਰੁਪਈਏ ਗੱਠਾ ਖਰੀਦਿਆ, ਮੈਂ 100 ਗੱਠਾ ਘੱਲਿਆ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ। ਤੁਸੀਂ 100 ਰੁਪਈਏ ਨੂੰ ਉਹ ਗੱਠਾ ਖਰੀਦ ਕੇ ਮੇਰੇ 5 ਗੱਠੇ ਵਿਕੇ, ਬਾਕੀ ਮੇਰੇ ਘਰ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ। ਹੁਣ ਅਡਾਨੀ ਦਾ ਬਦਾਨੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਜੂ, ਰਹਿ ਜੇ ਸਾਡਾ ਮੁਲਕ ਸਾਰਾ ਵੇਚ ਰਹਿ ਜੇ, ਗੰਢੇ ਕਿੱਧਰ ਗਏ? ਗੰਢੇ ਦੇ ਮੰਡੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਡਾਨੀ ਦੇ ਬਦਾਨੀ ਨੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰ ਲਏ, 50 ਰੁਪਈਏ ਕਿਲੋ ਸਾਨੂੰ ਗੰਢਾ ਮਿਲਿਆ। ਇਹ ਉਹ ਹਾਲਤ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ, ਇਸ ਜਦੋਂ ਸਾਡੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਸ 'ਚ ਕਰ ਲਈਆਂ। ਮੋਦੀ ਇਹ ਤੇਰਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ, ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ, ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ। ਇੱਥੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਰਾਜੇ ਹਾਰੇ ਆ, ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਹਾਰੀਆਂ ਵਾਂ, ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮਰਨ ਮਰਾਉਣ 'ਤੇ ਆਣ ਕੇ ਬੈਠੇ ਜੇ। ਇੱਧਰ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਪਾਉਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਪਛਾਣ ਨਹੀਂ ਹਟਾਂਗੇ। ਸਾਡੀ ਸਟੇਟ ਤੋਂ ਹੁਕਮ ਆ ਗਿਆ 26 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲਾਲ ਕਿਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ
झंडा चलावांगे। सानू नहीं पता भी तुसा सानू मारना के अही तुहानू मारना। सत श्री अकाल। ये जरा डानी से बदानी आ इन्हां नू आण के कहो साडी पैली दे मूहे बन के दिखा लू सानू, तां मैं इन्हां नू मनूंगा भी तुसी ये सरकारां वेच रहीआं जे। ओ कैप्टना, ओ बादला, ओ गल सुन ला तू भी, ये जड़े महाराजां सरूपां नू तुसां हत्थ पाया वो तुसा अपने प्यो की पग नू पा लिया, नहीं रहना तुसा नहीं रहना। वो तुसी पता नहीं कैड़ी मौते मरना, मैं नहीं तुहानू दस सकदा, मेरा वाहेगुरु ही दसूगा भी कैड़ी मौते तुसा मरना। ना इन्नी जिद फड़ो, ना इन्हां गरीबां नू तंग करो सड़कां दे उत्ते, तुहानू देने पैने आ, तुहानू पालना पैना वा, अहीं पड़वा के जाना वा। साडी ए इक आखरी ख्वाहिश आ तुहानू सुना मेरे से जड़ा परचा करना कर दियो, सानू कोई डर नहीं के गल दा। बापू जी 70 दे करीब जड़े हैगे किसान शहीद हो चुके आ, ते लगातार मौसम भी खराब हुंदा ते उसके बावजूद भी जी है केंद्र सरकार ते कोई असर क्यों नहीं हो रहा, जी ट्रैक्टर रैली भी कड़ी गई सी 26 तरीक का भी दिता गया चेतावनी, उसके बावजूद इन्हें असर क्यों नहीं हो रहा? वेखो जी कुछ अजे थले लेके ना उत्तों ताई जदों जहर फैली हो ना, ये जहर बड़ी औखी निकलती आ, दुख आ कड़च करती आ, जाता आस्ते आस्ते आ। ये जड़ी जहर जड़ियाँ इनू ये मोदी सरकार का कल का कसूर नहीं गा, मोदी सरकार सारी का वा। ये इन्हों 17 दे उत्ते साढ़े उत्ते जूंद कोई सरकी नहीं, नहीं तो परचे के हकदार नहीं सरकार सारिया, इन्हां दे परचे बनने चाहिए आ इन्हां शहीदां दे, इन्हां दे विरोध दे विच अहीं आए आ, ये परचे होर इन्हां दे बापू दे बनने आ, ये परचे इन्हां दे बनने आ। ये लवे फैसला जिहड़ी उत्तर कमेटी आ UN आ, वह लवे फैसला इन्हां गरीबां दा जिहड़े इत्थे शहीद होए आ। ये UN नू ये मेरी चेतवानी आ भी ये परचे करावे, ये सरकार दे उत्ते परचे होणगे, ठोक ठोक के होणगे, और जड़े शहीद हो गए उन्होंने भी हो गए, जड़े शहीद होने उन्होंने भी हो गए। अगर इन्हों हाथ घड़ियाँ लगन गियाँ अंदर जाएंगे जेल भरन गए, ये भरन गए, साडा तो कोई पता नहीं भी अं मरना के जीना, सानू अं तो आए ही मरने हैं। बापू जी तुसी परचियां दी गल कीती आ, परचे दी गल कीती आ, कहिंदे कानून देश दे विच गरीबां वास्ते हो रहा अमीरां वास्ते हो रहा, अज तक तुसी देखे किसे अमीर दे खिलाफ परचा होवे, गरीब दे खिलाफ तो झट परचा हो जांदा कर गाड़ी। अच्छा गरीब दी तू मैनू ये गल दस मोदी, ओ मोदी तू मैनू एक गल दस भी गरीबां नू तू 15 दिन का राशन करोना दे विच देना कीता सी, किहड़े पिंड दे विच तू राशन खिलाया ते किहड़ी पंचायत ने वंडिया उन्हां गरीबां नू केन रोटी दित्ती आ, वह अपने घर ही कमाई करके खांदे आ। वह जे तू 2000 रुपया जिमीदारां नू पाया, वह पिंड दे विचों 20 बंदियां नू तू पाया ते 100 बंदे नू तू पाया नहीं ते तू ना लैना, मैं सारी दुनिया नू 2000 रुपया घल्लिया, वह सानू भीख मंगाउना अहीं नहीं जो भीख तेरी दे उत्ते होए, साडी वल्लों अज ही ये राशन बंद कर दे, साडी वल्लों अज ही 2000 रुपया बंद कर दे, साडी वल्लों अज ही सब कुछ बंद कर दे, अहीं तैनू कख नहीं जो जान दे, अहीं हुण जां मरना आ जां मरौना आ, कागज पड़वा के ही घलांगे। गरीब नू रोटी तू कितों देण वाला हो गयो, गरीब नू रोटी दिंदा वाहेगुरु, वह अपनी कमाई करदा ते वह भी खांदा, वह किहड़े झुग्गियाळिआं दे तू महल पाते आ, मेरे कोल आण के गल कर, मैनू दस ऐ स्टेट ते गल कर आण के, मैं फलाने थां झुग्गियाळिआं नू महल पा के दित्ते आ। आ जिहड़ा कैप्टन आ सूरज प्रकाश दे विच वेखो सुणो कथा, ये आप छिगली गल हुंदे ही इन्हां छेवें पातशाह दी कीती सेवा ते इनू अज राज मिलिया, ये झुग्गियां दी गल करदे आ, ये सरकारां, ये सरकारां बिल्कुल नष्ट हो गईयां, ये पाप दा भांडा भर गया, वह तुसी ऐसी मौते मरोगे जिथे कोई ना मरिया होगा, ये तुसी तंग करदे जे इन्हां गरीबां नू, ये जिहड़े बैठे आ वह जे नहीं तुहानू इह गल दा भरम, वह तुसी अपना वजूह वटा के एक ट्राली जान के 2 रातां वड़ के बह के सौंके मैनू दिखा लो, वो जिहड़े तुसीं ढिड फैलाए आ
भर भर के लोगों की रत्त पी पी के ये भी मेरे गुरु नानक ने अहमद शाह दे विच अहमदाबाद दे विच फैसला किया ही वो इस राशन का गरीब दे राशन का ते अमीर दे राशन का उत्थे लहू लहू ते दुध दुध जदों वगाए सी उदों पता लगा ही गरीब की चीज़ है ते अमीर की चीज़ है। बापू जी बीजेपी के लीडर आ हरजीत गरेवाला सुरजीत जैनी सुरजीत जैनी का कहना भी किसान नहीं चाहते मसला हल करना किसान लीडर जिहड़े वह चाहते भी बड़े लीडर बन के जाइए मायावती वगना बड़िया जिहड़े हैगे लीडर बन के इत्थों जाइए तो चार छे महीने बाद जो हथकड़ियां तो जेल तो छुट के जाऊंगे साढ़े हार पवे असी सरकार बनाईए ये चाहते गल मेरी एक गल सुनो सरकार मैं कहना चितवन ही दिना वो मेरी उम्र हो गई 74 साल की वो 74 साल दे विच साढ़े पिंडां दे विच कोई बंदा ये अपनी कमेटी दे विच मैंबर नहीं खलो सकता जिहदी शराब फड़ी जाती जी ते परचा हो जाता है वो तुसी जिन्ना चिर दो बंदे ना मार के आओ तुसी एमएलए नहीं बनते तुसी डाकू जे तुसी चोर जे वो मैं तुहानू मूँह दे कहना सरकार सारी डाकुआं दी ते चोरां दी नहीं ते मेरी हीटरी आण के वेला वो कैप्टना तेरे दफ्तर दे विच मैं जनालियों चिट्ठी कली मेरे नाल धोखा हो गया 4 साल रजिस्ट्री कराई तुहाडी सरकार ने तहसीलदारा ने कीती वो की गल रजिस्ट्री झूठी सी 4 साल मेरा केस चलिया वो आ जिहड़ा उजला एमपी आ इन्हें पुलिस ना मेरे बन दित्ती ये मेरी कोई दरखास्त ना लवे कानून दे मगर तुरिया गुरु नानक ने मेरी बाँह फड़ी आ वो तुही तो है ही सरकारां झूठियां जे वो तेरा जनाले वाला एडी मैनू आंदा तुही जट्टा ने इवें गल्लां फड़ियां वा चिट्ठियां कढ दिंदे जे वो डीसी दे आई तेरी चिट्ठी मैं एडीम दे भुगतिया एडीम नू ये गल आखी इस चिट्ठी ने तेरे हैडक्वार्टर SSP दे मेरा केस कराया ही इस चिट्ठी ने तेरे HSO दे केस कराया ही इस चिट्ठी ने तेरे डिप्टी दे केस कराया ही वो तू उदों कैप्टना कित्थे गया हाँ मेरी चिट्ठी दे उत्ते ही मैनू जवाब दे दिनो ते मैं तेरी गल मानदा पर तुसी ते सरकारां इत्थों ताईं गंद फैलाता वा गरीब जाऊगा किधर नू पर इहदी रत नचोड़ के तुसी पीण ना जाए रहना सौखे पुत तुहां मनीगा ये गल झूठी जाएगी मैं वादे ना कहना वागा। बापू जी केंद्र सरकार ने तो स्पष्ट करता भी कानून तो असी रद्द नहीं करने है जो मर्जी हो जाए तो हूँ अगली तैयारी किसान जथेबंदियों की भी तैयारी है 26 तरीक की हालात बनने 26 तरीक देखो जी इस गल के उत्ते मैं ये पहरा दिना वा मैं अपने गुरु तो एक मिनट भी विछोड़ा नहीं खा सकता जदों औरंगजेब बादशाह दे नाल गुरुकियां दी जंग होई बाबर तो लेके 10वें पातशाह ने आण के नष्ट किया ये गल ये मत सोचण भी आई नहीं है पाणने ये गल तो जे इन्हां कहा ना ये रद्द नहीं होने तो मैं भी कहना वा भी ये रद्द करवा के ही जावांगे नहीं तो ये भैन नूं लक्कड़ तो तुहाडी नूं वड़िया वा ये तो बैठे हाँ फिर अं हैं तो तुम अपनी जेते रहो तो अं अपनी जेते रहांगे सानू कोई मेरी इस तरह ही गल स्पष्ट TV च गलाओ गाला भी गलाओ जो मेरे से मर्जी है कर लैन बाबा राम सिंह जी इत्थे अपने बयान दे शहीद होया तुहाडे दुखों होया क्यों नहीं इन्हां नूं फड़ के अंदर दिता गया क्यों नहीं दिता गया कादियां है सरकारां मां हैं ये तो लेके यार ताईं ये सारे झूठे आ कोई खेती मंत्र आ गया कोई कोई मंत्री आ गया कोई कई मंत्री आ गया ये जे तुहाड्या प्यौवां ने इहदे विच सोध करनी ही तो पहला तो हाँ भैणी जाण नूं दस्तखत कीता है पहला मैनू यह गल दसो तो सारी ने दस्तखत किए तो मोदी कल्ले दा कसूर नहीं होए ये तुहाड़ा कसूर देगा ये तुहाड़ा सारिया का कसूर देगा जाओ जाके मेरे से जो मर्जी कर दियो बापू जी जावांगे इत्थों मर के अं तो ओदा नहीं जाते बापू जी नानकसर वाले बाबा लखा सिंह जी गए उन्होंने जी खेतीबाड़ी मंत्रियों मीटिंग की कहें मैं बिचोलगिरी करने तैयार हाँ किसान भी थोड़े नरम हो पिछे हटन तो केंद्र सरकार भी पिछे हटन किसान जथेबंदियां कहें असी कोई बिचोला पाया ही नहीं बाबा जी मैं इस गल सहमत नहीं गा संतान तो कोई लोड़ ही नहीं स्टेटा दे जाने की
संत नूं कोई लोड़ नहीं स्टेट ते जाण दी, उन्हां नूं पता भी आ जो अकाल पुरख की भौणी चल रही आ, उन्होंने स्टेट ते की करन गए, क्यों सियासी सियासत दे विच वड़े वड़े आओ। जे तू इत्थे ना एक शब्द आउंदा बाणी दा, सच सभना का खसम है जिस जन बख्शे सो जन पावे। जे तुही सच्चे जे तुही बैठे जे, अहीं क्यों स्टेट ते जाइए इन्हां कोलों, क्यों भीख मंगीए। ओ सरकारे अहीं सच्चे हाँ, अहीं जित के जावांगे, तुसीं एवें ये मन दे विचों वहम गवा दिओ भी अहीं आ करांगे, अहीं ओ करांगे, अहीं सोध नहीं करांगे, अहीं फलान करांगे, ये तुहानूं सब कुछ करना पैणा वा। औरंगजेब भी बादशाह इहो गल आंदा, आखिरकार तुसीं आप इतिहास बोल लो भी ओह कहिड़ी मरनी मरिया, कितना मरिया, किवें मरिया। पहलां तां मर ते तुसीं ऊं ही गए जे, पहलां तां ऊं ही तुसीं मरे ही जे, हुण तां तुसीं खुड्डां लभदे जे चूहे वालियां भी कहड़ी खुड च वड़ीए, कितना साडा नभा होऊगा। पर फिर चक्कर कोई नहीं, 26 तरीक दी बापू जी हुण क्या तैयारी हैगी सरकार ने? उन्हां दी तैयारी आ भी अहीं कानून पाड़ने नहीं, साडी तैयारी आ भी लाल किले जहां झंडा चलाउणा वा जा के। सो बिल्कुल बापू जी ने अपनी गलबात साफ की है, सरकारां दीयां नीतियां, लीडरां दीयां नीतियां ते बाबियां दीयां नीतियां भी इन्होंने जिहड़ी हैगी नीतां नूं सामने रखिया कि किस तरह जिहड़े हैगे आ किसानां दे अंदोलन नूं खेरू खेरू करन दी कोशिश की जा रही है। परंतु किसानां दा कहना कि इह कानून रद्द करवा के वापस जावांगे, सरकार जो मर्जी कही जावे, जिथे मर्जी अड़ी रहे।